आज मैं बनाने जा रही हूँ थाइम टी। थाइम एक हर्ब है। ये ड्राइड थाइम है। आप इसके बदले फ्रेश थाइम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये जो ड्राइड थाइम है इस तरह से दिखती है। थाइम टी बनाने के लिए बॉइलिंग वाटर की ज़रूरत है, इसलिए मैंने एक पैन लिया है। उसमें 1 कप पानी डालूंगी और गैस को मीडियम पे रखना है और पानी में उबाला आने देना है। थाइम टी एक सेफ हर्बल रेमेडी है। अगर आपको कोई हेल्थ इशू है या दवाइयाँ खा रहे हैं तो डॉक्टर की सलाह से ही इसका सेवन करें। पानी में उबाला आ गया है, गैस को बिल्कुल सिम पे कर देंगे और 1 कप में 1 टीस्पून थाइम डालेंगे और ऊपर से ये पानी डालेंगे और इसे ढक के 5 से 10 मिनट तक रखेंगे। अगर आपको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चाहिए तो 10 मिनट रखें, अगर मीडियम चाहिए तो 5 से 7 मिनट तक रखें। टाइम टी को ढक के रखे 7 मिनट हो चुके हैं। ये देखिए इसका कलर भी आ गया और इसका फ्लेवर भी आ गया पूरी तरह से। थोड़ा इसे मिक्स करेंगे और इसे छान लेंगे। अब इसमें 1 टीस्पून हनी डालेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारी हर्बल टी तैयार है। इसे आपको सिप सिप करके धीमे धीमे पीना है, तो ये ज़्यादा फायदा करेगी। आप इस चाय को ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें बताइए कि आपको कितना फ़ायदा मिला। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थाइम में थाइमोल, कार्बाक्रोल, रोजमेरिनिक एसिड और कुछ दूसरे बायोएक्टिव कंपाउंड्स होते हैं, जिनकी वजह से इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी माइक्रोबियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं। थाइम टी के कुछ हेल्थ बेनिफिट्स इस प्रकार हैं। खांसी और ब्रोंकाइटिस में राहत देती है। ये बैक्टीरिया और फंगस को नष्ट करती है। इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, जिसकी वजह से फ्री रेडिकल्स को नष्ट करती है। पेट की कई प्रॉब्लम से राहत दिलाती है, इम्यूनिटी बढ़ाती है और इन्फ्लेमेशन को कम करती है।